नर्मदे हर। आप ये जो नदी देख पा रहे हो ये बाणा नदी है, जो कि आगे जाके मानरदाजी में समाहित हो जाती है। और ये मानरदाजी और बाणा नदी का संगम पॉइंट है, जो कि बहुत ही सुंदर है। और यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर सा लोहे का पुल भी बना हुआ है, जिसको लोग एक गांव से दूसरे गांव में जाने के लिए उपयोग में करते हैं। नर्मदे हर। जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में झूठ क्या, और भला सच है क्या। जिंदगी ख्वाब